मूंग और माश के दही बड़े एक कप दाल माश आधा कप दाल मूंग इसे पूरी रात पानी में रखेंगे इसका पानी निकाल लिया है अब इसे ग्राइंड करेंगे चेक करने के लिए आप पानी में डालें ये ऊपर तैर जाए तो यह सही है अगर नहीं तैरे तो आप इसे और फेंटें या बीट करें हेलो एक चाय का चमचा अदरक एक चौथाई चाय का चमचा बेकिंग सोडा एक चाय का चमचा नमक एक चाय का चमचा कुटी लाल मिर्च इसे फ्राई कर ले करने के फौरन बाद आप इसे पानी में डाल दें तकरीबन आधा घंटा पानी में रखने के बाद आप इसे निचोड़ लें किलो दही एक खाने का चमचा नमक छह खाने के चमचे एक खाने का चमचा जीरा एक खाने का चमचा कुटी लाल मिर्च अच्छी तरह मिक्स कर लें